ये कफ सिरप से बच्चों की जो मौत हुई उसके मामले में अब नया खुलासा हो रहा है। 2 साल पहले ही सिरप का जो फॉर्मूला है उस पर बैन लगा दिया गया था। 2 साल पहले ही बैन हुआ था सिरप का ये फॉर्मूला। मध्य प्रदेश में इसी कफ सिरप से बच्चों की मौत हुई है। अब तक 26 जानें जा चुकी हैं मध्य प्रदेश और राजस्थान में मिला के। कंपनी के पास गुणवत्ता का सर्टिफिकेट तक नहीं था और उसके बावजूद ये दवाई बाजार में चल रही थी। चेतावनी के बाद भी राज्य सरकारें नहीं जागी हैं। ये इस मामले में एक बड़ा खुलासा हो रहा है। तो 18 दिसंबर 2023 को ही केंद्र सरकार का यह आदेश था। पल्लव मिश्रा हमारे साथ जुड़ गए ज्यादा जानकारी के साथ। पल्लव, क्या कुछ जानकारी इस मामले में मिल रही है? कब ये बैन लगाया गया था और कैसे ये अब तक चल रहा था? बिल्कुल, देखिए टीवी ने एक बड़ा खुलासा किया है इस मामले में और हमारे पास उस आदेश की कॉपी है कि जो केंद्र सरकार ने 2 साल पहले ही 18 दिसंबर 2023 को तमाम राज्यों को ये चेतावनी जारी की थी कि जो ये फिक्स डोज कॉम्बिनेशन है, जो कॉम्बिनेशन है उसके सिरप की बिक्री न की जाए। साथ ही 4 साल से जो नीचे के बच्चे हैं उनको ये सिरप न दिया जाए। इसमें साफ तौर पे कहा गया था कि ये जो सिरप का जो कॉम्बिनेशन है वो फ़ायदे से ज़्यादा ये नुकसान करेगा और इसको लेकर साफ तौर पे कहा गया था कि जो दवा की बोतल है उसमें बाकायदा अनिवार्य रूप से चेतावनी लिखी जाए। इसको लेकर जो है न तो राज्य सरकार ने कोई रोक लगाई और न इसको लेकर कोई जागरूकता अभियान चलाया गया, न अस्पतालों को इस बारे में कोई वहाँ पर कोई इस तरह से अवेयरनेस प्रोग्राम चलाया गया। और जब इसको लेकर सीडीएसओ की टीम जब पूरा मामला सामने आया वहां पहुंची तो उसने देखा कि कहीं पर जो बोतलें हैं उसमें किसी भी प्रकार से ऐसी कोई चेतावनी नहीं जारी की गई। और उसके बाद हमने देखा कि उस सिरप को, कोल्ड ड्रिंक सिरप पीने से जो है बच्चों की मौत हुई। उस कोल्ड ड्रिंक सिरप में ये दोनों कॉम्बिनेशन मिले जो हानिकारक थे और खास बात ये थी कि इसमें जो एक केमिकल था फ्लोरामाइन वो काफ़ी महंगा होता है। ऐसे में उसको खरीदने के बजाय कंपनी ने, जो सीसन फार्मा कंपनी है, उसने जो है वो डीजी का इस्तेमाल किया जिसकी जो सिर्फ 0.1% इस्तेमाल किया जा सकता है और जबकि उसने उसको 46 से 48 तक आ सकता है। तो कुल मिलाकर ये बड़ा सवाल है किस प्रकार से जो है दवा की गुणवत्ता के साथ खिलवाड़ किया गया और सरकारी आदेश के बावजूद जो है राज्यों ने इसका पालन नहीं किया। जी, बहुत बहुत शुक्रिया पल्लव आपका इस तमाम जानकारी के लिए। तो 2 साल पहले ही बैन हो गया था सिरप का ये फॉर्मूला, बावजूद उसके राज्य सरकारों की बड़ी यहाँ पर अनदेखी जो है वो सामने आई है और ये बहुत बड़ी लापरवाही का मामला भी है।